ओके चलो, पहले ये है प्रोजेक्ट, ठीक है, मेरे कोड है तो वैसे मैंने भी कॉपी किया हुआ है मार। ठीक है, हाँ जाते हैं गिट क्लोन, आ गया मेरा प्रोजेक्ट, अब नहीं था ना, ओके ये मेरा प्रोजेक्ट, इसको ओपन करेंगे, ओपन आ गया प्रोजेक्ट, क्लिक पाइथन प्रैक्टिस वाला जो कि मेरे को खास अभी पाइथन कोडिंग आती नहीं है, बट आई विल डू इट, मैं नॉट टू पे काम कर पाती हूँ, ठीक है भाई, चम खुद हैंडल कर लेगा तो यार फुलफिल तो है क्या प्रॉब्लम है, डालेगा ये लिखो
देखो आज ये OMR वाला प्रोजेक्ट कर रहा हूँ, ये पूरा प्रोजेक्ट मुझे ख़त्म ही करना है आज, इसीलिए पूरा अभी चल गया। ओहो उठाया कुछ तो, कुछ नहीं सेकंड का ये उठा है। अबे फुल गलत उठा रहा है यार, 15 का 15 भरा ही नहीं है भाई, क्या उठा रहा है यार ये अलग यार। क्वेश्चन यहाँ 30 ही है, 30 क्वेश्चन में एक आए प्लगइन कर ले सीएसवी, और वैसे सीएसवी प्लगइन अच्छा है। अब ये खुद होगा भाई, बस काफी हो रहा ना पिच में भी। मार्किंग है शायद, उस मार्किंग से इस पुराना कोड में यार इसमें
इनमें से कौन औरतें बना सकते हैं?
आज तो इसको कोड करके ही खत्म करके ही उठना है। मैं नहीं उठना आज तो यार। सर पे चढ़ी आज तो करके छोड़ेंगे आज।
सो हेलो सर, आई एम रुकिया फ्रॉम न्यू पब्लिक। आई थैंक यू फॉर कमेंटिंग हियर, आई मीन इन द लाइव चैट। थैंक यू। ओके, लेट मी डाउनलोड दोज OMRs। By the time it gets downloaded, I'll show you some sample that they have already given. So those samples also I'll show you, and I'll show you the ones which I worked on. So it'll be very helpful. Sorry, I don't want the phone to ring now. Downloads. Perfect. Rename this to PKK OMR. All this. Let's create one. Copy here. Let's create one more folder. I'll tell you why I'm doing this. So for now, just forget it. So this is the instructions. I'll give this particular Git repository to in the comment in the description box, and that will help you in case you want it. So install everything. Okay, you can go through the readme files, you can play around with it. Okay, let's see if it throws any error. Before that, let me install all the requirements. So pip3 install r requirement.txt. okay, this is what is required. Let's open terminal here. In case something is not installed, so it will get installed. So whatever is there in the requirement.txt file. So usually all the, what happened? Something went wrong. Let me drink some water. Okay, something didn't install. What is this UI installer? Typing numpy. What is throwing error? So. Anyways, let's run this and see. OpenCV though install on it. And it's installing. PyCharm is installing. Okay, let's wait for some time before. With Arpit.
There was no water, but my wife got water for me. Thank you. मेरे चैनल को देखो, क्यों देखे भाई? ठीक है, देखेंगे कोड विद अर्पित लास्ट में देखेंगे, ठीक है? अभी जो काम के लिए फोकस कर रहे हैं वो करते हैं, ठीक है? It's why it's going error for quick install. Scare this. It's not visible. Pip install NumPy. ठीक है, running fine. python.exe तो भी कर लेते हैं ना. Pip का भी latest version install. Yeah, fine. That's good. Okay. What else was missing? Pip install opencv. सही है ना? No. There is something. opencv2, sorry. No. There is something called as pip install. Pip install opencv is fine, right? Sorry. Pip install opencv python. This is already there. What is the problem? NumPy. ठीक है, लेटेस्ट वर्जन है ना, शुड नॉट बी अ प्रॉब्लम. ठीक है, एनीवेज लेट्स सी एंड लेट्स रन दिस. ऑसम, दिस इज वर्किंग फाइन. 75 शीट्स ब्राउज, लेट्स सेलेक्ट द फोल्डर. देयर इज ऑलरेडी सम फोल्डर्स दे हैव ऑलरेडी गिवन. टेस्ट समवेयर सोर्स assets. No, not this one. So it's a big project they have written it well. test ke andar that question core. Theek hai, let's use this. 75 question, 75 question code to input. Yeah, they have good amount of. So this is how their folder structure is. Okay, currently their folder structure, which is basically in this test end to end, 75 question, then input, and the output of this particular scanned file is getting stored in the output folder. So currently this output folder should not have anything. I'm hoping it should not. Results of CV. देख लेते हैं इसके अंदर क्या है. स्टूडेंट नेम ऐसा डिटेल्स है. सो लेट्स डिलीट दिस फाइल. रिफैक्टर, नो, डिलीट. ओके, गेट रीड ऑफ दिस फाइल. सो लेट मी ओपन दिस. कॉपी पाथ, एब्सोल्यूट पाथ. नाउ लेट्स ओपन द प्रोग्राम दैट वाज रनिंग. सी हियर इज अ प्रोग्राम. So browse, let's put it here. Okay, select folder select answer key. No, I'm not selecting any answer key. Select output folder. So let's select the output folder, same folder. Here it will be output. Okay, select this folder. So this is the input folder. I did copy path reference, and that's how I'm running this. And then I'll hit. So this basically, if you see this one, so this is the input path and this is the output path. So these two are mandatory. The answer key is not mandatory. I haven't tested it, but if I get up on our chat, I'll test the answer key also. But this also is very, very simple, where we can pass the answer key. And
transmission relative order to each key. Yeah, if there are multiple keys, then this can be used. I haven't used this, but this one I am planning to use for sure. This one I'm on. These two are mandatory things, so let's pass these two first and let's see what is the output. Let's hit on continue. It is scanning all these images. Okay, and total 17 images. No answer keys. All exam processed and saved. Processed and saved. Awesome, awesome work. Let's close this and see here. CSV file is created, which is very fresh new. Okay, let's go to the folder itself. Where is the folder? Yeah, correct. Yeah, pay. Open MCR, test, end to end, core one, input. These were the inputs, and output is this, which is created now, just now. I'm live at 8:28 PM, right? 10th of July. This is the file, output file created. So let's see some of the input files. Okay, so these are the some of the input files that. So here we are creating a OMR, right? So this is a OMR sheet, and this is how information they have given. Okay, and these are the answers. Okay, similarly, there are multiple images. See here, image 2, 3, 4. So these details are not mandatory since it's a optical markup recognition, right? So these are not important. Okay, so first name, if you see, they change it. So now, since you saw the input, this was the input, so let's see our output. This is our output. This is a CSV file here. 2024 07 10th at 20:28:31. Okay, 31 second. This is the result. So student A, I, H, all these students and their student ID, some of the user IDs were not there, and this is how they have put the, you know, marks. They have marked till only 24. If they leave it blank, it will come as blank, but I guess they haven't put as blank. But for my testing, I did put a lot of blanks, and also two options I have chosen. Okay, so this was what was given in the GitHub project itself. So these are the values that I have used. Okay, I haven't used anything other than those values. Okay, but now let me show you the values that I have used. Okay, so let's close this. And so I haven't put in these folders, so for now let me just show you where are the files. Here you see, these are my scanned files. I have written these documents. Ye apna nahi hai. It's not ours. TKK OMR here. TKK OMR. Okay, so this Krishna. Okay, this is written and scanned by me. Okay, Nishant, all these details are filled by me. So this crossing of this. Okay, see Balaji, ABCD, Balaji, Nishant. So all these informations are filled by us for testing. Okay, course ID, if you see somewhere it is filled 108 104, like this somewhere initially, say. So let's process this one. So I am sure, but all of this will not work, but let's try. Okay, I guess 70 to 80% will work. This is not the one. Let's go to our folder. This is the one, administrator downloads TKK OMR. Okay, let's run the GUI again, main.gui, and here is the browse input downloads input. So select this folder, browse output. This is give output folder. Yes, select folder. Okay, this is in the downloads TKK OMR. See here, TKK OMR input. So we are processing on my scanned, particularly scanned. I have written those OMR and scanned it. So let's see how many it will process. Okay, I'm not giving any answer keys, so I maybe
let's see if I have time. Let's do answer key also in this live streaming itself. Okay. 15 are there, 12, 13. Somewhere around 13 it stopped. 1 or 2 it didn't process. So this is pretty good. All other exams are processed and saved. Some files could not be processed. See, rejected files output. Okay. The best part is it will also show the rejected files also, their names. So let me go to output here. Results and rejected files. Let's see which two it rejected. Okay. See here. It rejected these three files. This is CSSS, CAM TKK, CAM Scanner 6.png, 6. CAM Scanner 6.png. These three files it rejected. So let's see the results. So if you see the results, it's really amazing. Krishna, Nishan, Balaji, all this it took. First name, some of this week left it blank, right? Student at A108. All this and course ID somewhere we wrote 104657. And somewhere this also we filled. These are the files name. And let's open one of them. Krishna. Oh, I have two Krishna. One is NRGD. Let's see. Let's open the file. Krishna. K. Where is Krishna K? Okay, fine. See here. Krishna K is this one. Okay, here. Krishna K. Middle name A and B. It didn't take A and B. This is the one or something else. Let's say Krishna K. Kahin aur hai. Krishna NRGD. Krishna K. Yes. Middle name it didn't take. Yes. Student ID 108 and course ID 7. Yeah, this is the image. CAM KKKK. Correct. CAM KKKK 1. Yeah, this is the one. One more Krishna they would have processed. Yeah, this one. Okay, let's see here the answers. A, B, C, D, E. It's A, B, C, D, E. A, B, C, D. Amazing, man. Seriously. Maza hi aa gaya. Krishna NRGD wale dekhte hain ye aise hai na. Yeah, two options here. So let's see one more. Krishna NRGD. Yeah, this one. This one. 10009999. Perfect, man. Maza hi aa gaya. Class 10. Ye line wala jo cross hai wo bhi kar liya. Swear. And ye dekho. Marking bhi maine theek se nahi ki hai. Tab bhi yahan pe A, B, C, D, E, A, B. फिर यहाँ पे देखो एट्थ में क्या है सी एंड डी क्या है एट्थ क्वेश्चन सी एंड डी दो मार्किंग है यहाँ पे भी 20th क्वेश्चन में दो मार्किंग है 20th क्वेश्चन यू सी हियर 20th क्वेश्चन में भी दो मार्किंग है डी एंड ई यार 20th क्वेश्चन डी एंड ई अमेजिंग बहुत अच्छा रिजल्ट आया यार मतलब जो देख मैंने छोड़ दिया 11 12 13 14 15 तो यहाँ पे देखोगे ना देखो 11 12 13 14 15 मिस 19 कहाँ है 19 भी मिस 19 में डी थोड़ा सा मार्क किया है बट इतना डिटेक्ट नहीं किया एंड डिटेक्ट करना भी नहीं चाहिए यार नहीं तो फिर गड़बड़ी हो जाएगा ऐसे कोई भी डॉट इधर उधर मारेगा सो थोड़ा सा डिसेंटली ये देखो 8th में थोड़ा अच्छे से किया है तो 8th का भी उठा लिया है विच इज़ गुड तो मैंने ये ही OMR शीट को मैंने एडिट किया अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से एंड वी हैव यूज्ड इट एंड सीरियसली बहुत अच्छा रिजल्ट्स आया और जो काम नहीं किया उसको थोड़ा मैन्युअली कर सकते हैं यहाँ पे देखते हैं रिजेक्टेड कौन सा था ये रिजेक्टेड है ना तो यहाँ पे इनपुट में CAM Scanner 6.png ये इमेज है ना ये इमेज देखो थोड़ा ब्लर आया है यहाँ पे ब्लर आया है एंड ये देखो साइड में ना यहाँ पे ये जो ये ठीक से डिटेक्ट नहीं कर पाया बाकी इमेजेस देखोगे जो उसने कर लिया साइड के अच्छे हैं थोड़े ये क्या है CAM Scanner 4 नहीं ना CAM TKK 1 CAM TKK 1 ये तो साइड में जो है ना ये ठीक से डिटेक्ट नहीं कर पाया CAM TKK 1.png हाँ
ये साइड के थोड़े कुछ तो गड़बड़ है यहाँ पे। ये देखो ये स्क्वायर दिख नहीं रहा सही से, देखो यहाँ पे ये स्क्वायर ठीक से बन नहीं पा रहा। नहीं तो बाकी मेरे को जितना लग रहा है ना CSS 1PNG ये सब जो है थोड़े मे बी कॉर्नर्स जो है ना वो सही से नहीं आया, बाकी मेरे को जितना लग रहा है अच्छा है, इट्स ऑल गुड। देखो ऑलमोस्ट 70-80% यार काम कर गया, और क्या चाहिए तुम्हें। ठीक है अगर हम स्कैनिंग अच्छे से कर लें तो मैं पक्का बोल रहा हूँ यार काम अपना पूरा बहुत सस्ता हो जाएगा। ठीक है मज़ा ही आ गया एकदम। ओके अभी लाइव स्ट्रीमिंग कितनी देर कर चुके हैं कमेंट्स में बताओ दोस्तों। कोड विद अर्पित आपका चैनल देख लेते हैं। चलो वाई टी कोड विद अर्पित ये है क्या 1 सब्सक्राइबर नहीं नहीं आपका लोगों कुछ अलग है कोड विद अर्पित ARPIT करेक्ट दिया ये लग रहा है 210 सब्सक्राइबर्स 130 वीडियोस डाल दी आप भी लाइव जाते हो क्या यार अच्छा है वीडियोस कभी और देखूंगा भाई आज वीडियोस तो नहीं देखूंगा बट बहुत यार 130 वीडियोस मतलब तगड़ा है अपने फेस दिखाया नहीं दिखा पता नहीं शॉर्ट्स भी डाले हैं बहुत बहुत अच्छा है यार गुड वन मैन अप्रिशिएट इट ठीक है वेरी नाइस गुड वन मैं चैनल को देखो देख लिया भाई देख लिया बोला था देख लिया ठीक है ओएमआर वाला प्रोजेक्ट सॉर्टेड है भाई सॉर्टेड है गाइस सो और क्या सोच रहा था मैं कुछ और सोच रहा था आपके कमेंट्स मैंने आंसर कर दिए ऑलरेडी आप लोग जो भी कमेंट्स किए हो वीडियोस पे ऑल दैट इज आंसर्ड एंड ऑल द वीडियोस ऑल द कमेंट्स आर आंसर्ड एंड द कमेंट्स वीडियो विल बी कमिंग सून दैट इज ट्रू एंड दिस ओएमआर प्रोजेक्ट इज वर्किंग फाइन एंड विल बी आई विल बी test key also right but I have to go through this particular document before I test this test key it's okay let's go to there is a detailed manual test from code if you have A has questions 1, 2, 3 exam form B might have them as 3, 2, 1 there is no shuffling at all so in those not providing a pre-made key file if you do not want to create answer keys using the multiple choice form you want to reuse answer keys across batches you can select under the select banate ek csv file this file can be a key file previously generated by you created yourself where is the key file previously generated यह क्या की फाइल देख लेते ना की फाइल को एडिट कर देंगे अच्छा की फाइल है इट्स नो नॉट इन इट्स जस्ट इनपुट आउटपुट देयर इज की फाइल्स की फाइल नहीं है तो की फाइल कीज ये सही है
test room. टेस्ट फॉर्म कोड्स फाइल क्यों चाहिए? नहीं चाहिए ना, खाली छोड़ सकते हैं उसको. सोर्स फाइल खाली छोड़ सकते हैं. ओके ठीक है, इसी फाइल को ले लेते हैं. इस फाइल को कहाँ पे है, यहाँ से कॉपी पाथ एब्सोल्यूट पाथ हम चलते हैं इधर, खोलते हैं इसको. कीज है ना, कीज को कॉपी किया, डाउनलोड ठीक है, के ओ एम आर यहाँ पे कीज डालते हैं. ठीक है, पुराना कीज का ये कीज है ना, हम ए डी सोर्स फाइल कुछ नहीं चाहिए. ठीक है, 20-25 क्वेश्चंस होने चाहिए बस मेरे को, 25 से ज़्यादा नहीं चाहिए मेरे को. आ गए 25 ना, यहाँ से ले के यहाँ तक जो है डिलीट कर दिया. ठीक है, एक बार इवैल्यूएशन करके देखते हैं. ए बी सी डी सीरीज क्यों नहीं आ रहा है, कई टाइम पे हाथ देते हैं लोग. ठीक है, ए बी सी डी काफी है, एंड इसको ऐसे कॉपी कर ले ना. ओ एम आर में कैसा है, इनपुट देखते हैं. ओ एम आर में ए बी सी डी ई एफ तक है, चल कोई नहीं, नहीं तक दिया है ना. चल इसको सेव कर, अभी देखते हैं वैल्यूएशन कैसे करता है. ठीक है, यहाँ पे आउटपुट जो फाइल है इसको डिलीट करते हैं. इनपुट तो है ना, इनपुट है, आउटपुट है, और कीज़ यहाँ से दे देंगे. चल ये हटाओ, गुई रन करते हैं फिर से. ब्राउज डाउनलोड ठीक है, इनपुट तो सेलेक्ट फोल्डर आंसर कीज ब्राउज किया, फाइल ओपन सेलेक्ट सीएसवी कंटेंट आंसर कीज यस, आउटपुट फाइल यहां से आउटपुट फोल्डर सेलेक्ट फोल्डर. अभी मैंने आंसर कीज का टेस्ट नहीं किया था. ठीक है, अभी टेस्ट करते हैं. मोस्टली अगर मजा आ गया आंसर आकर के वैल्यूएशन करके उसने मार्क्स वार्क्स दे दिए ना, ये तो किल हो जाएगा यार, मजा ही आ जाएगा अलग. एनी वे इसको टेस्ट करना ही था मेरे को, तो टेस्ट करते हुए पता ही चल गया कि अगर सही से चल रहा है तो मज़ा ही आ जाएगा. ठीक है गाइस, अगर आप लोग YouTube में देख रहे हो ना यार, प्लीज़ जा कर के Twitch में भी मुझे फॉलो कर लो, सब्सक्राइब कर लो यार Twitch में भी. ठीक है, वहाँ पे जाके थोड़ा कोई डोनेशन देना चाहता है, कुछ देना चाहता है, प्लीज़ दो यार. क्योंकि बहुत मेहनत लगती है यहाँ पे, ऐसे प्रोजेक्ट बनाओ, लाइव स्ट्रीमिंग करो टाइम निकाल करके, और इतने सारे ऑलरेडी वीडियोस बना रहा हूँ मैं आप सबके लिए. कम से कम Twitch में जाके फॉलो कर सकते हो यार, इतना सपोर्ट तो कर ही सकते हो, इन सारी चीज़ें सिखा रहा हूँ मैं आप लोग को. ठीक है, चलिए भीख नहीं मांग रहा हूँ दोस्तों, आपको इतना कॉन्टेंट दे रहा हूँ, इतनी सारी चीज़ें सिखा रहा हूँ, तो प्लीज़ Twitch में जाके सब्सक्राइब तो बनता है, एंड आप लोग वहाँ जब लाइव स्ट्रीमिंग देखेंगे तो कुछ डोनेशन दे सकते हो यार. इतनी जगह फालतू पैसा वेस्ट करते रहते हो, 10-20 रुपए वहाँ पे डोनेशन कर दो कम से कम थोड़े. ठीक है, चलिए इस पे आज अभी टेस्ट करते हैं. कंटिन्यू देखते हैं क्या आउटपुट दिखाता है. ऑल स्कोर्ड रिजल्ट्स प्रोसेस्ड एंड सेव्ड, ऑल की सेव्ड एंड ऑल प्रोसेस्ड एंड सेव्ड. भाई साहब काम हो गया है, कुछ अलग ही फीलिंग आ रही है मुझे ये आउटपुट देखने में. ठीक है, अभी इसका आउटपुट क्या आएगा, रिजल्ट क्या आएंगे, तो
वो सब अलग ही रहेगा, मजा आ जाएगा फिर। ठीक है, मैसेज क्या है, रिटैक्ट। क्यों यार मैसेज करते हो फिर वापस ले लेते हो? कोई नहीं, आई होप अच्छा ही मैसेज किया होगा। आउटपुट में गए, यहाँ पे रिजेक्टेड फाइल्स इज फाइन, रिजल्ट्स ये क्या है, कीज। अच्छा, कीज का अलग से कॉपी किया इसने क्या, पता नहीं। 75 से बनाए शायद कुछ तो, बट सब कुछ अभी बनाए, दैट इज़ ट्रू। रिजेक्टेड फाइल्स वो तीन चार जो हैं वो होंगे, दैट इज़ फाइन। रिजल्ट्स, ये रिजल्ट्स ऐसे आ गए हैं, वेल एंड गुड। स्कोर्स देखते हैं भाई साहब। अच्छा, टोटल स्कोर 12, टोटल पॉइंट्स 3, की फाउंड। ये थोड़ी बात है यार, की नहीं है तो यार फिर भी उसमें कर, की नहीं है तो भी कैलकुलेशन करके मेरे को टोटल स्कोर बताओ। इसको कैसे करें? उसने उसने कुछ तो दिया था इंस्ट्रक्शन, ठीक है चलो कुछ नहीं। एक का तो दिखाया जिसने टेस्ट फॉर्म कोड, जो टेस्ट फॉर्म कोड है वो मार्क्ड है, ठीक है। चलो हम क्या करते हैं ना, ये पूरा डिलीट कर लेते हैं पहले, अभी फिर से चलते हैं। इनपुट देंगे, कीज़ जो है इसमें टेस्ट फॉर्म कोड। यहाँ पे थोड़ा इंस्ट्रक्शन पढ़ते हैं यार, मेरे को मगर कोई कोड ही नहीं चाहिए, टेस्ट फॉर्म कोड। फॉर एग्जांपल, इफ फॉर एग्जाम फॉर्म ए हैज़ क्वेश्चन 1, 2, 3, फॉर्म बी माइट हैव देम इन 3, 2, 3, 1, 2 ऑर्डर, हैव देम इन 3, 2, 1 ऑर्डर, दिस वुड रिजल्ट इन द फॉलोइंग अरेंजमेंट। मेरे को सच में समझ में नहीं आया ये क्या है, बोला गया है। मैं एक और पढ़ता हूँ, इफ यू वुड लाइक टू टेक एडवांटेज ऑफ द ऑटोमेटिक ग्रेडिंग फीचर द सॉफ्टवेयर, यू मस्ट प्रोवाइड इट विथ वन और मोर आंसर कीज। टू क्रिएट एन आंसर की, सिंपली प्रिंट अ नंबर नॉर्मल शीट द स्टूडेंट आई डी फील्ड, a test form code which will be used to match student exam with the, and finally fill in the exam. बस समझ में आया नहीं मेरे को। इफ यू वुड लाइक टू टेक एडवांटेज ऑफ द ऑटोमेटिक ग्रेडिंग फीचर दैट इज फाइन ऑफ द सॉफ्टवेयर, यू मस्ट प्रोवाइड इट विथ वन और मोर कीज, आंसर कीज, ठीक है। एक तो है, टू क्रिएट एन आंसर की, सिंपली प्रिंट अन नॉर्मल शीट एंड पुट, ऑल्सो एड अ टेस्ट फॉर्म कोड विच विल बी यूज टू मैच स्टूडेंट्स एग्जाम विद करेक्ट आंसर, दिस इज ऑप्शनल, यू कैन चूज टू जस्ट हैव द सॉफ्टवेयर रीड द एग्जाम एंड नॉट द स्कोर देम, दैट इज ट्रू, बट जिस स्कोर टेस्ट करना है, बट कोई टेस्ट फॉर्म कोड नहीं है, इसमें हम कोड के बिना नहीं हो सकता क्या? नोट दैट द फर्स्ट रो इन द फाइल शुड ऑलवेज बी इन 1, 2, 3 ऑर्डर एंड ईच ओनली हैव वन इंस्टेंस ऑफ ईच नंबर, एंड यू कैन प्रोवाइड द एग्जाम टेकर्स विद मल्टीपल वेली डिस्टिंक्ट वेरियंट्स ऑफ द सेम एग्जाम, इन दिस केस ईच एग्जाम। नहीं मतलब एक ही है तो कैसे होगा यार, एग्जाम वेरिएशंस, इफ यू गिव एवरी एग्जाम टेकर द एग्जैक्ट सेम एग्जाम, यू कैन इंस्ट्रक्ट देम टू लीव द टेस्ट फॉर्म कोड ब्लैंक, फील्ड ब्लैंक ऑन देयर शीट, इन एडिशन लीव दैट फील्ड ब्लैंक ऑन द आंसर की, ऑल एग्जाम रिजल्ट विल बी ओके। चल चल सही है, इसके आंसर जो हैं सर कीज में जाते हैं, टेस्ट फॉर्म कोड को, टेस्ट फॉर्म कोड क्यों चाहिए, बस ये सेव करो, एक ही लाइन का आंसर, ठीक है चलो ट्राई करते हैं, काम करेंगे तो अच्छी बात है, नहीं किया तो कोई नहीं। एक और पाइस पार्क कोड देख सकते हैं यार, डाउनलोड ओएमआर
इनपुट, सेलेक्ट दिस फोल्डर, आउटपुट पहले चूज कर लेता हूँ, TKKOMR, आउटपुट सेलेक्ट फोल्डर, आंसर कीज, TKKOMR कीज सेलेक्ट, बस चकते फट्टे भाई, एकदम भगवान का नाम लेते हुए इसको करते हैं ट्रिगर। मेरे को क्या लग रहा है, सबकी मार्किंग आ जानी चाहिए। स्कैन हो गया, सही है, ऑल कीज पास, ऑल क्रॉस कोड जेड, ऑसम मैन। चलिए एक बार एकदम चलते हैं, यहाँ पे आउटपुट स्कोर्स, स्कोर्स चाहिए मुझे, सबके स्कोर्स दे दिए यार, सच में सही है यार, टोटल स्कोर सही है, सही है, एकदम सही है। मैं मैंने ये जो पार्ट है ना, टोटल स्कोर 28, क्यों 28, टोटल स्कोर 28, अच्छा उनने मार्क्स कर दिए होंगे ना, 28 क्वेश्चंस मार्क कर दिए होंगे, करेक्ट, टेस्टिंग के लिए हमने किया होगा। यहाँ निशांत 108 वाला देख लेते हैं ना, इनपुट में देखते हैं निशांत, जिसने 108, कृष्णा का है निशांत 108, ये वाला है ना, एंड निशांत ने क्या कहते हैं कोर्स आईडी 104 डाला था, 108 कोर्स आईडी 104 डाल के यहाँ भी कलर किया था, 104 65 निशांत है। टीम शीट के मैंने 2-3 बार किया क्या, हाँ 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 करेक्ट, इसने 25-26 नहीं तो 28 तक फिल नहीं किया, टोटल स्कोर परसेंट 20, अच्छा ये टोटल स्कोर परसेंट है भाई, टोटल पॉइंट्स 7 पॉइंट, हाँ 7-7-7-7, अमेजिंग यार, मज़ा ही आ गया, मज़ा आ गया, सच में मज़ा आ गया यार, बहुत बहुत ज़्यादा। भी क्या करते हैं ना, कृष्णा के का जो आंसर है ना, अच्छा ये टोटल स्कोर नहीं फाउंड, क्योंकि ये जो कोड्स टेस्ट फॉर्म कोड है ना ये डाल दिया, ठीक है। तो मेरे जो सोल्यूशन में क्या होगा ना, टेस्ट फॉर्म कोड दे करके भी करेंगे ए बी सी डी, अगर नहीं है जो जिनमें जिनका सेक्शन नहीं है, हमने क्या क्या बताया, मैंने क्या किया, ये जो टेस्ट फॉर्म कोड है ना इसको सेक्शन बना दिया, यहाँ पे क्लास लिख के सेक्शन, तो ये ए बी सी डी किसी स्कूल में सेक्शन है किसी स्कूल में नहीं है, तो जिस स्कूल में सेक्शन है उस स्कूल में ऐसा कोड डाल के कर लेंगे, जिस स्कूल में सेक्शन नहीं है उस स्कूल में बिना सेक्शन का एवेल्यूएशन कर लेंगे, मतलब कोड तो सही से फटेगा, मस्त मज़ा आएगा आज, मतलब मज़ा आ गया यार ये आज भी, मैंने अभी तक OMR को टेस्ट किया था बट आज कीज को भी टेस्ट कर लिया, तो एकदम मज़ा आ गया यार, प्लीज़ मज़ा, मतलब मज़ा ही आ गया यार आज, तो मूड बन गया एकदम मस्त है, ठीक है। टेस्ट फॉर्म कोड यहाँ पे लिखा है, अगर नहीं लिखा होता ना तो सिंगल कीज था, बट अगर टेस्ट फॉर्म कोड के साथ भी है तो हम क्या करते हैं वहाँ कीज डाल देंगे, ए बी सी डी एफ डाल देंगे, है तो है नहीं तो नहीं, ठीक है, जो जिसमें है उसको एवेल्यूएशन उस तरह कर लेंगे, जिसमें नहीं है वो उसका अलग एवेल्यूएशन कर लेंगे, बस एक बार ला के सीधा रन कोड रन कर देना है, बस सिंपल है यार, बहुत मस्त प्रोजेक्ट है गाइस। एंड कल प्लान करते हैं, कल जब मैं फ्री होऊंगा ना, कल ऐसे शाम के टाइम का प्लान करते हैं, ठीक है, ऐसे शाम के टाइम का प्लान करते हैं कल, उसमें मैं एक प्रोजेक्ट में काम कर रहा हूँ जिसमें इमेज प्रोसेसिंग का है, ठीक है, तो गिट में ढूंढते हैं, चैट जीपीटी यूज़ करते हैं, गिट चैट जीपीटी और देखते हैं जेमिनाय को पायलट बहुत सारे हैं, ये सब खोल के बैठ जाएंगे, ठीक है, ठीक है, ओपनली बताता हूँ मैं, एक इमेज प्रोसेसिंग में काम करेंगे, इमेज या वीडियो में से इमेज कैप्चर किया और उस इमेज से स्कैन करके जो भी उसमें लिखा है उसको सेंस कर लेना, ठीक है, ऐसा यूज केस, ठीक है, जैसे ट्रैफिक पुलिस के काम आ सकता है कि किसी ने गलती करके भाग गई एंड हम कैमरे से फोटो खींचा, कैप्चर कर लिया उनका व्हीकल नंबर, ठीक है, फेस का भी देखते हैं, बट उसको नेक्स्ट लेवल सोचेंगे यार, इतना बड़ा कोडर तो मैं हूँ नहीं, बट कोशिश करते हैं, ट्राई करते हैं, अगर चल गया ना मज़ा आ जाएगा, ठीक है। एंड
ठीक है, उस प्रोजेक्ट को बनाते हैं, गिट में देखते हैं, कुछ मिल गया तो ठीक है। पहले थोड़ा अच्छे से बैठ के पढ़ेंगे को जो गिट में ऑलरेडी प्रोजेक्ट्स हैं, उस प्रोजेक्ट्स के यूज़ केस को देखेंगे, अगर हमारे लायक है तो उसको फिर क्लोन करके उसको काम कराने की कोशिश करेंगे, बट अगर काम नहीं करता है तो देखते हैं चैट जीपीटी से मिलके कुछ बनाते हैं। ठीक है, ज़्यादा यूआई ये सब नहीं करेंगे, इच इमेज लेंगे, इमेज को प्रोसेस करके वो कन्वर्ट कर पा रहा है या सही नहीं। देखा जाए तो सिंपल से एक ओसीआर का प्रोजेक्ट बन सकता है, बट इसको एक हाई लेवल पे स्केल करना है तो देखते हैं किस तरह काम होगा। ठीक है, विल ट्राई आवर बेस्ट एंड सी व्हाट वर्क्स आउट और नॉट। ऑल्दो दिस लाइव स्ट्रीमिंग वाज जस्ट ऑन द ओएमआर प्रोजेक्ट एंड आई एम जस्ट टॉकिंग व्हाट वी विल ट्राई टू डू इन द नेक्स्ट कमिंग पाइथन प्रोजेक्ट। एज आई एम नॉट वेरी गुड एट पाइथन, सो आई एम ऑल्सो लर्निंग पाइथन। आई विल डू अ लाइव स्ट्रीमिंग एंड हाउ आई स्टडी एंड प्रिपेयर पाइथन, सो आई विल बी राइटिंग सम कोड्स, दोज कोड ऑल्सो आई विल पुश टू गिट एंड यू कैन follow me on git also and check out my git repository. I have already uploaded multiple projects there. Okay, no, my journey has been very difficult, but coming here and doing things so well gives me a lot of happiness altogether. Okay, today live comments pad lete hain logon ke sabke. Okay, bahut log live comments kar rahe hain. थैंक यू SM सर, भाई SM काय का सर यार, थैंक यू सो मच सर। अच्छा, डू वी नीड एनी प्रीमियम AI टूल टू डू द इमेज प्रोसेसिंग सर? यार आई रियली डोंट नो, बट लेट्स सी व्हाट बेस्ट वी कैन डू। ये लर्न ओपन सी वी, लेट्स सी, वी विल यूज ओपन सी वी लाइब्रेरीज and try to accomplish something. Okay, there might be AI already, why not build something from scratch, kya pata time ke sath sath AI hum banaye. Theek hai, okay, thank you guys for watching my live streaming and on the other channel also. Let's see kya chal raha hai yahan pe. Sir I am Rukia, sir I am commerce student, what's the future sir? Play, please sir, replay. Commerce student, what's the future? Future is very great for everybody, don't worry. ठीक है, सबका future bright है यार, इतना tension लेने की जरूरत नहीं है, ज्यादा tension मत लो जिंदगी में। ठीक है, and thank you, and these are some of my students. I used to go and teach in a school, so these students used to like my classes, so that's how they know me. I say that's why they are watching me on live streaming, and good luck on your Python learning journey. Thank you Ravi, thank you. I'm not sure if you are elder to me or younger to me, I'm just pronouncing your name, pardon me if you are elder to me. Okay, thank you so much guys for watching me live, and see you. It's 9 already. Oh, I have office meeting. Okay, see you guys. Keep working hard, keep writing a lot of code, and keep rocking, and the future is always yours, and you will rock and do amazing. And please do subscribe me on YouTube, and please subscribe me on Twitch also, hardly takes any effort guys. Please subscribe me and follow me on Twitch, and if you want to donate, please donate on Twitch also, and please do join my WhatsApp and Telegram channel where I post updates almost every day. Okay, thank you guys, see you in the next live streaming. Keep a watch on my videos that are coming, a hacker rank series, and a lot more videos are coming. See you guys, bye bye. Hello techies, welcome back to the channel. Aaj kuch thoda alag karenge, theek hai, thoda sa plan to kiya hai maine. बहुत कुछ करेंगे, बहुत सारा अपडेट्स है, बहुत सारी चीज़ें करने वाले हैं. ठीक है, बस बने रहना इस वीडियो में, बहुत सारी चीज़ें करने वाले हैं हम लोग.
ठीक है, बहुत ज़्यादा मज़ा आएगा आप लोग को। थोड़ी देर मैं स्क्रीन शेयर करता हूँ उसके बाद। हेलो टिकीज, वेलकम बैक टू द चैनल। आप लोग सब मेरी आवाज़ सुन पा रहे हैं तो एक थम्स अप देना लाइव स्ट्रीमिंग में, ठीक है। आई एम लाइव ऑन यूट्यूब एंड ट्विच, ठीक है। स्टार्ट करते हैं थोड़ी देर में। बहुत सारी अपडेट्स हैं आप लोग के लिए, बहुत सारी चीज़ें मैं डिस्कस करने वाला हूँ। थोड़ा टाइम तो लगेगा बट बहुत ज़्यादा मज़ा आएगा, ठीक है, बहुत ज़्यादा। ठीक है गाइस, सो स्क्रीन थोड़ा सेटअप कर रहा हूँ, ठीक है, तो थोड़ा सा वेट कर लो। ओके गाइस, अभी शुरू करते हैं, ठीक है। मैंने जो भी करना था वो कर लिया, ठीक है, इसको क्लोज करते हैं। ओके सो गाइस, मैं अपना स्क्रीन शेयर करता हूँ। ठीक है, सो आज हम थोड़ा म्यूजिक डाउन करते हैं। ओके यस, एवरीवन कैन सी मी, हेलो, आई एम न्यू स्टैच्यू क्वेश्चन मार्क, ओके बाय देन इफ यू नो दानी, ठीक है। एनीवेज गाइस, बहुत इम्पेशेंट होने से जिंदगी में ऐसे भी कुछ नहीं मिलता, बट चलिए मैं सिंपल से बताता हूँ आपको आज क्या क्या हम डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। तो आज ना जो वो OMR प्रोजेक्ट हमने बात की थी, ठीक है, OMR प्रोजेक्ट, उस पर डिस्कस करेंगे, ठीक है। सेकेंडली हम डिस्कस करेंगे OMR प्रोजेक्ट में बहुत सारी अपडेट्स हैं यार, मैंने उसको कलर ग्रेडिंग किया, कलर चेंजेस किए, उस पर बहुत सारी चीज़ें किए, ठीक है, तो उसके ऊपर बहुत सारी अपडेट्स देनी है मुझे, ठीक है। फर्स्ट थिंग अगर OMR नहीं करेंगे, पहले कमेंट्स के आंसर कर देंगे, ठीक है, कमेंट्स जल्दी हो जाएगा, कमेंट्स के आंसर करेंगे पहले, फिर OMR करेंगे, फिर उसके बाद मैंने एक मस्त सा बेस्कॉम को कंप्लेन करने के लिए, आप अगर मेरे को सही में फॉलो करते हैं, क्या कहते हैं, इंस्टाग्राम पे एंड ट्विटर पे ऐसे फॉलो करते हैं ना, तो आपने देखा होगा मैं बहुत ज़्यादा ऊट पटांग काम करता रहता हूँ एंड तंग करता रहता हूँ लोगों को, तो वहाँ पे आपने देखा होगा, तो बेस्कॉम का एक वीडियो भी देखा होगा, शॉर्ट देखा होगा कि बेस्कॉम को कंप्लेन कैसे कर सकते हैं। अभी उस कंप्लेन जो मैं कंप्लेन कर रहा हूँ ना, उस कंप्लेंस के ऊपर, ठीक है, उस कंप्लेंस के ऊपर मैंने ऑलरेडी एक प्रोजेक्ट बना रखा है, उस प्रोजेक्ट को बताऊंगा मैंने कैसे बनाया, क्या किया करके, ठीक है, उस प्रोजेक्ट के बारे में बताऊंगा, वो पूरा मतलब डेटा, ईमेल स्क्रैपिंग एंड फिर उसके बाद उसको गूगल शीट्स में डालना, गूगल शीट से एक BI डैशबोर्ड बनाना, वो पूरा करने के बाद एक कंप्लेन लिखना, तो वो पूरा चीज़ मैंने बेस्कॉम का ये बनाया, तो ये भी बताऊंगा जितना हो सके आज के दिन में, 1-2 घंटे का शायद लाइव स्ट्रीमिंग होगा, तो उसमें पूरा मैं सिखाऊंगा, ठीक है। ओके, अभी जो लाइव स्ट्रीमिंग में हैं इट्स गुड, नहीं है तो शायद मैं लाइव स्ट्रीमिंग अगर शायद मैं स्टॉप कर सकता हूँ, ठीक है। एंड आप क्वेश्चन पूछ रहे थे लोकेश आर्ट, सो बेसिकली OMR स्टैंड्स फॉर ऑप्टिकल मार्कअप रिकग्निशन, ठीक है, ऑप्टिकल मार्कअप रिकग्निशन होता है OMR का फुल फॉर्म, तो उसका ऑलरेडी एक गेटअप में प्रोजेक्ट था, उसको लेकर के हमने कैसे ट्वीक किया है वो सब चीज़ें मैंने बताई हैं इसमें, इस प्रोजेक्ट में, तो आपको सीखने मिलेगी, बट मैंने उसके लिए वो प्रोजेक्ट काम करने के लिए बहुत सारी चीज़ें की जिसको मैं इस लाइव स्ट्रीमिंग में समझाऊंगा। ऑलरेडी 2 लाइव स्ट्रीमिंग में मैंने समझा रखी हैं कि उसको क्या क्या मैंने किया, उसके साथ क्या क्या अपडेट करने पड़े, क्या क्या चीज़ें चेंज करनी पड़ी, वो सब चीज़ें मैंने बता रखी ऑलरेडी, बट उसके अलावा मेरे को और भी क्या करना पड़ा। एक्चुअली वो OMR प्रोजेक्ट काम तो कर गया, बट जब स्कैन होके आए शीट्स ना, तो एक्चुअल में काम किया नहीं, मेरे को समझने में ही टाइम लगा, फिर उसके बाद सोल्यूशन निकालते बट ऑलमोस्ट 70% एक्यूरेसी के साथ हमने काम कर लिया, मतलब करीब 2000+ शीट्स हमें स्कैन करनी थी, स्कैन करके आई थी और उसको स्कैन करके उसमें डेटा एक्सट्रैक्ट करके उसको एवेल्युएशन करने में करीब 70% तक काम हो गया था, 30% थोड़ा मैनुअल लगा, बट एक्चुअली मेरे पास टाइम होता तो शायद मैं 90% तक कर लेता, क्योंकि थोड़ा सेग्रीगेट करना पड़ेगा, विच मेरे पास टाइम था नहीं,
ठीक है, तो मैंने किया नहीं, बट ऐसे देखा जाए तो कर तो सकते हैं। ठीक है ठीक है, ये सब यार ये सारे प्लेलिस्ट बना रखे हैं, प्लीज़ चेक करना बहुत सारे वीडियोस। एंड ये वाला जो लाइव स्ट्रीमिंग में बहुत सारी चीज़ें डिस्कस करनी है मैंने जैसे बोला था। चलिए कमेंट्स के आंसर हो गए, कमेंट्स ख़त्म हुआ, फिर क्या सोचा था, कमेंट्स ख़त्म हो गया तो उसके बाद नेक्स्ट OMR पहले, हाँ पहले OMR कर लेते हैं। ठीक है ठीक है, मैं अच्छा यस ठीक है, ये मिल गया। ठीक है दोस्तों, पहले सबसे बड़ा प्रॉब्लम क्या था पता है, सबसे बड़ा प्रॉब्लम था कि ये जो भी स्कैन हुए ना वो पूरे आए PDF में ऐसे। ठीक है, ये पूरा PDF है ना, देख रहे हो आप, ठीक है पूरा PDF है। ठीक है, यहाँ पे PDF डॉक्यूमेंट दिख रहा, तो ये सब आए थे PDF डॉक्यूमेंट। ठीक है, अभी जब जैसे गया स्कैनर से, स्कैन हुआ, स्कैन होके PDF डॉक्यूमेंट आया, अब PDF डॉक्यूमेंट का कोई ये प्रोसेस नहीं कर सकता जो OMR सॉफ्टवेयर है। तो मैंने क्या किया, इन सब PDF डॉक्यूमेंट को ये निकालेगा और PNG फॉर्मेट में बनाएगा। ठीक है, कोड जो कोड मैंने कॉपी किया वो कोड हमारा PDF से डायरेक्ट नहीं उठा सकता, PDF वो PNG कर सकता है। तो PDF से PNG कौन करेगा, तो इसका एक कोड मैंने ChatGPT से लिखा लिया कैसे लिखना है। ठीक है ठीक है, ये सब PDF डॉक्यूमेंट में आ गए। अब PDF से PNG कैसे कन्वर्ट करें, ठीक है मैंने सोचा पॉसिबल नहीं है, कोई टूल यूज़ करेंगे। ठीक है, बट जो टूल यूज़ करेंगे वो कितना लिमिटेशन देगा यार, वो पूरा नहीं कर पाएगा ना कुछ लिमिटेड चीज़ें होंगी। तो इसीलिए मैंने क्या किया, फिर बोला चल पाइथन का कोड लिख देते हैं। ठीक है, तो मैंने क्या किया, पाइथन का कोड लिख दिया। पाइथन का कोड क्या कर रहा, ये PDF ले रहा है, PDF को ले करके कन्वर्ट करेगा, एक फोल्डर बनाएगा, फोल्डर के अंदर जो भी स्कूल है उस स्कूल का PDF लेगा, जितने भी पेजेस है हर एक पेज को वो स्प्लिट कर देगा किसमें, हर एक पेज को स्प्लिट करेगा किसमें, एक इमेज में बना देगा। ठीक है, तो यहाँ पे वो ऐसे काम किया। ठीक है,
अरे यार एज को क्या हो गया? ठीक है, दिख रहा है ना? ओएमआर, ठीक है, इस तरह का जो शीट होता है ना उसी को ओएमआर बोलते हैं भाई। ठीक है, तो इस तरह का जो शीट है ना वो ओएमआर है। ठीक है, मैं पूरा चीज़ नहीं दिखा सकता ऑब्वियसली, कुछ चीज़ें प्राइवेट हैं, उनके फ़ोन नंबर ऐसा कुछ हो गया तो वो सब अब पता नहीं उन्हें सही लिखने गलत लिखना है, बट स्टिल मैं दिखा नहीं सकता। तो ठीक है, तो ऐसे जो डिटेल्स थे ना कुछ इस तरह आए हैं। अब इसको क्या करना है, ये पीडीएफ फाइल में, इस पीडीएफ फाइल को क्या करना है, कन्वर्ट करना है, किसमें? पीएनजी में कन्वर्ट करना है। ठीक है, तो वो मैंने कोड लिख दिया सिंपल और वो पीएनजी में ऐसे कन्वर्ट हो गया, कुछ इस तरह पीएनजी में कन्वर्ट हो गया वो। ठीक है, तो इस तरह मतलब कन्वर्ट हो गया वो, बट द प्रॉब्लम क्या था ना, वो अभी यहाँ देखो पीडीएफ टू पीएनजी। ठीक है, चलो मैं एक करके दिखाऊंगा आपको। ठीक है, मैं करके दिखाऊंगा, ठीक है, करके दिखाता हूँ। ठीक है, कोई एक स्क्रोल उठाते हैं जो छोटा हो, या फाइल साइज से देखते हैं। ठीक है, स्लिप्स उठाते हैं। ठीक है, यहाँ पे मैं लिख दूंगा स्लिप। ठीक है, स्लिप्स के अंदर जो भी पीडीएफ है वो उठाएगा और उसको कन्वर्ट करेगा। ठीक है, यहाँ नहीं यार, ऑल पीडीएफ है ना। ठीक है, मैं एक टेस्ट फोल्डर बनाता हूँ। ठीक है, टेस्ट फोल्डर के अंदर इसको कॉपी करता हूँ, पेस्ट करता हूँ। ठीक है, यहाँ पे मैं लिख दूंगा टेस्ट में वो पीडीएफ उठाएगा और आउटपुट कहाँ करेगा, आउटपुट करेगा टेस्ट के अंदर, सॉरी आउटपुट करेगा टेस्ट के अंदर इमेजेस में। ठीक है, इमेजेस वाले फोल्डर में आउटपुट कर देगा। ठीक है, अभी देख रहे हो यहाँ पे इमेजेस का एक फोल्डर है नहीं। ठीक है, यहाँ इमेजेस जैसा फोल्डर है नहीं, देखते हैं शायद वो क्रिएट कर रहा है क्या। हाँ, ओ एस पाथ आउटपुट मेक डायरेक्टरी। ठीक है, यहाँ पे वो डायरेक्टरी क्रिएट कर देगा। यहाँ पे देखो स्लिप्स करके एक, मैं यहाँ पे जितने भी इस फोल्डर में जितने भी पीडीएफ डालूंगा उस सबको वो कन्वर्ट कर देगा। ठीक है, दैट्स हाउ द प्रोग्राम इज गोइंग टू वर्क। यहाँ पे करंट फाइल रन कर रहा हूँ मैं। बन चुका है, अब मुझे नहीं पता। ठीक है, बट यहाँ पे देखो, यहाँ एग्जिट कोड 0 से वो एग्जिट हो चुका है। पीडीएफ कन्वर्शन कंप्लीट, इमेजेस सेव्ड इन ऑल स्कूल्स पीडीएफ टेस्ट इमेजेस स्लिप्स। ठीक है, इमेजेस के अंदर उसने स्लिप्स फोल्डर बनाया, क्योंकि ये अगर मैं जो इनपुट फोल्डर है, जो टेस्ट फोल्डर है, इसमें जितने भी पीडीएफ डालूंगा उस सब पीडीएफ को कन्वर्ट करके क्या करेगा, इमेजेस फॉर्मेट में कन्वर्ट कर देगा। ठीक है, तो चलो मैं जाता हूँ इसके अंदर, इमेजेस स्लिप्स करके एक फोल्डर बना दिया, जो फाइल का नाम है, पीडीएफ फाइल का जो नाम है वही नाम बनाएगा। यहाँ पे देखो खत्म, कितने थे यहाँ पे, सेलेक्ट कर लेते हैं, 16 आइटम थे और टेस्ट के अंदर स्लिप्स है ना, इस स्लिप्स को खोलते हैं पीडीएफ में। यहाँ पे देखो टोटल 16 पेज ही हैं। ठीक है, ये देखिए यहाँ पे 16 पेज ही हैं, करेक्ट से 16 पेजेस ओनली। ठीक है, यहाँ पे 16 पेजेस ही हैं, 16 के 16 पेजेस कन्वर्ट कर दिया, बट माई क्या कहते हैं, सोल्यूशन इज नॉट डन येट। ठीक है, यहाँ पे हुआ क्या कि जो कन्वर्ट तो कर दे रहा, दैट इज फाइन, बट हो क्या रहा है ना, वो कन्वर्ट होने के बाद कुछ इमेजेस टेढ़े थे। ठीक है,
वन मोर प्रॉब्लम इज अगर जो अलाइनमेंट है ना, अलाइनमेंट ऑफ द इमेज वो इस तरह ना रह के स्कैन हुआ, तो यहाँ पे जो OMR है ना थोड़ा इस तरह टेढ़ा हो गया, तो इसको मेरे को अलाइनमेंट करना है। तो उसके लिए मैंने क्या किया, स्क्यू किया, ठीक है। यहाँ पे देखो, यहाँ पे स्क्यू एंगल, ये जो एंगल है ना इमेजेस है उसके एंगल जो हैं वो मैंने सीधे किए फिर, ठीक है। ये ऐसा है, थोड़ा टेढ़ा ऐसा आया, तो उसको मैंने सीधा किया, ठीक है। तो उसको इस साइड करता तो प्लस एंगल, यहाँ पे डिग्री चेंज कर दी, माइनस में डिग्री डाली है, फिर उसने चेंज किया। पर उसके बाद भी माई थिंग्स आर नॉट डन येट, क्यों, क्योंकि कि यहाँ पे अगर देखोगे, यहाँ देखोगे तो देखिए यहाँ पे क्या आ रहा है, ये देखो ये एक वाइट पैच है, फिर इसके बाद ये ब्लैक पैच है, ठीक है। OMR शीट में होते हैं ना, एक वाइट एक ब्लैक, ऐसे पैचेस होते हैं। यहाँ पे देखो ब्लैक वाइट ऐसे पैचेस है, तो ये पैचेस वो स्कैन नहीं कर पाएगा। आई नीड टू इंक्रीज द ब्राइटनेस, बिकॉज वो स्कैन करेगा जहाँ पे, यहाँ पे हो रखा है ना, वो चीज़ स्कैन करनी चाहिए, यहाँ पे आंसर स्कैन करनी चाहिए। तो उसके लिए क्या क्या मुझे ब्राइटनेस बढ़ाना पड़ा, तो फिर मैंने यहाँ पे देखो ब्राइटनेस फैक्टर यूज़ किया और एक ब्राइटनेस का फंक्शन लिखा जो ब्राइटनेस कन्वर्ट कर सके, ठीक है। तो मतलब इसमें बहुत मतलब बच्चे करी है यार मैंने, ये पूरा मतलब दिमाग लगाने में। तो क्या कहते हैं, स्क्यू करने के लिए, ठीक है, PDF से इमेज कन्वर्ट करने के लिए, ठीक है, एंड उसके बाद ब्राइटनेस बढ़ाने के लिए, स्क्यू करने के लिए, ये सब पूरा मैंने अलग अलग प्रोग्राम लिखे, पहले अलग लिख लिखे, फिर और भी देखना चाहोगे ना, कुछ PDF में क्या था एक्स्ट्रा स्पेसेस थे, ठीक है। अभी OMR समझ लो इतना साइज का, और स्कैनिंग होके वो A3 शीट में हो गई है, अब इतना सब वाइट स्पेस है ना, है? ये देखो इतना सा इमेज है, चलिए खत्म करते हैं इसको, ये इतना सा OMR है, अरे यार इतना सा OMR शीट है, ठीक है। यहाँ पे डॉट डॉट बनी है, यहाँ पे ये एंगल ऐसे लगा हुआ है, ठीक है, यहाँ पे ऐसे कुछ कुछ जो भी है एंगल है। फिर उसके बाद जो स्कैनिंग हुई ना, स्कैनिंग होके ऐसे आई है वो, और यहाँ पे फुल खाली स्पेस है, तो अब क्या करें, इतना बड़ा शीट वो स्कैन करके कहाँ पता लगाएगा। तो मतलब लिमिटेड है भाई, OMR को जो प्रोजेक्ट मिला, कोड मिला, वो लिमिटेड है। तो फिर मैंने क्या किया, उसको क्या किया, फिर यहाँ से ये काट दो, इतना काट दो, काट काट के फिर उसने डाले। तो कुछ कुछ मतलब हमने वैसे बैचेस में किए थे, कुछ कुछ स्कूल के एक एक बैच, तो फिर कुछ कुछ स्कूल के जो PDFs थे उनको PDF से इमेज कन्वर्ट करने के टाइम में ही कट कर दिया मैंने, क्रॉप्ड इमेज, देखोगे ना, तो इमेज क्रॉप किए हैं यहाँ पे, देखो टॉप क्रॉप, बॉटम क्रॉप, साइड, ऐसा कुछ कुछ, एंड किस किस जगह में वो पोर्ट्रेट ना होके लैंडस्केप में हो गया, तो वहाँ पे स्क्यू लगा करके 90% रोटेट किया मैंने। फिर किसी किसी में क्या हुआ है ना, पेज ऐसे के जगह ऐसे स्कैन हो गई है, अब उसमें 180 डिग्री लगा दूँ, बट कौन कौन सा शीट है यार, 100-200 शीट हैं, उसमें कैसे सेलेक्शन करें, तो मैनुअली बैठ के वो चीज़ किया मैंने, बट इट्स ओके। कुछ कुछ चीज़ मैनुअल करनी पड़ेंगी, ऐसे नहीं है कि हर चीज़ ऑटोमेट कर पाओ, तो बहुत मेहनत तो लगी। फिर यहाँ पे क्रॉप वाइट पार्ट, उसका भी एक कोड लिखा था, वही मैंने वो समझाया ना, ये तो बस इमेज क्रॉप करने के लिए, बट फिर मैंने एक कोड लिखा कि कुछ भी ऊपर नीचे दाने बाएं वाइट फेसेस दिखते हैं ना वो डिटेक्ट करके कट कर दो, ठीक है। तो उसके लिए अलग से कोड लिखा, बट समहाउ इट हेल्प्ड, PDF टू PNG किया, ठीक है। एक और चीज़ सबसे स्टार्टिंग प्रॉब्लम समझ लो, स्कूल A है, ठीक है, स्कूल A है उसमें 100 हैं, स्कूल B है यहाँ 500 हैं, स्कूल C है यहाँ 700 हैं, तो ऐसे क्या होता था, समझ लो वो मशीन 100 एक बार में कर पा रहा तो प्रॉब्लम नहीं है, जो यहाँ पे ना 3-4-5 बैच में किए होंगे, तो हमारे पास कैसे आए थे ना,
समझ लो एक स्कूल के 5-5 पीडीएफ आ रखे हैं। अब फिर 5-5 पीडीएफ अलग अलग से पीएनजी बनाओ, उसको अलग अलग फोल्डर में होंगे, तो मैंने क्या किया, मर्ज पीडीएफ, पीडीएफ को मर्ज करने के लिए, तो इस फोल्डर में जितने भी पीडीएफ हैं, समझ लो एक स्कूल का मैंने 5 पीडीएफ डाल रखा है, इस पूरे को मर्ज कर दे। तो सबसे पहले क्या किया, एक फोल्डर में 5 पीडीएफ है, इन 5 पीडीएफ को सिंगल पीडीएफ बनाओ पहले। तो ऐसे अलग अलग फोल्डर जितने में थे उस फोल्डर को एक एक पीडीएफ बना दिया। समझ ले यहाँ पे ऐसे 10 स्कूल है, 10 स्कूल के अंदर हर एक का एक फोल्डर बनाया, उसके अंदर जितने भी 4-5-10 पीडीएफ थे डाल दिए, उन पूरे को मर्ज करके पीडीएफ एक सिंगल फोल्डर में लाया मैं, ठीक है। इन पीडीएफ को फिर पीएनजी में कन्वर्ट किया विथ वो ब्राइटनेस क्यू वो सब करके। सोच के लग रहा होगा ना भाई ये सब क्या, ये पागल इंसान जैसे कर रखा भाई, करना पड़ता है। इट्स नॉट दैट यू विल नॉट गेट एनी प्रोजेक्ट ऐसा पूरा बना बनाया ऐसा मिल जाए, ऐसा हो ही नहीं सकता, इट्स नॉट गोइंग टू हैपन, ऐसा नहीं होता है, ठीक है। ऐसा नहीं होता है। तो पहला स्टेप मैंने क्या किया था, ऐसे सीक्वेंस में ही है वैसे, मर्ज पीडीएफ मर्ज किया, फिर पीडीएफ टू पीएनजी कन्वर्ट किया। बट जब जिस जगह में पीएनजी क्रॉप करना था, वाइट स्पेस डालना था, वहां पे मैंने वो यूज किया। बट हर जगह मेरे को ये पीएनजी क्रॉप करना या वाइट स्पेस कट करना वो हर जगह नहीं जरूरत पड़ी थी, मर्ज पीडीएफ तो सब स्कूल के लिए जरूरत पड़ी, बट पीडीएफ टू पीएनजी सब के लिए कन्वर्ट करना पड़ा। जैसे मैसेज मैंने मर्ज किया, पीडीएफ मर्ज किया मैंने, पीडीएफ मर्ज करने के बाद डायरेक्ट चला दिया पीडीएफ टू पीएनजी, उसमें ब्राइटनेस स्क्यू तो जरूरत नहीं थी वैसे, मोस्टली ब्राइटनेस यूज किया, बट जिस में मेरे को लगा स्क्यू लगाना है उसको अलग से फिर मैंने फोल्डर बना के वो स्कूल के पीडीएफ डाले और स्क्यू करके उसको निकाला। तो ये सब पूरा प्रोसेस किया, ये सब पूरा बना के वैलिडेट करने में मेरे को ऐसा ऑलमोस्ट पूरा एक दिन लग गया था, करीब 8-10 घंटे तो लगे गए थे। तो ऐसे यार आपको कोडिंग करना है, कुछ चीज़ें सीखनी है करनी है, तो आपको ऐसे मेहनत करनी पड़ेगी, ठीक है। आप ऐसे आज बैठे कल के कोडर बन गए, डेवलपर बन गए, जॉब कहीं नहीं मिल रही है, ऐसा नहीं होता है। यू कैन नॉट जस्ट गिव अप एक अटेम्प्ट में, ये पूरा दिन लग गया मुझे ये सब करने के लिए। वैसे देखा जाए तो आप बोलोगे कि भाई बड़े छोटे छोटे प्रोजेक्ट, देखो ये 50 लाइन का प्रोजेक्ट है बस, ये 140 लाइन का है, ये क्रॉप पीएनजी 60 लाइन का है, ये पूरा 61 लाइन का। तो देखो ये 4 प्रोजेक्ट अपने आप में बने हैं, दिस 4 प्रोजेक्ट टोटल मिला के 500 लाइन भी नहीं है, बट काम इतने तगड़े कर रहे हैं ना, 500 लाइन की कोड नहीं है और काम इतनी तगड़ी तगड़ी हो रही है। तो बस देखो यार पाइथन सीखने से क्या क्या नहीं कर सकते हैं, बहुत कुछ कर सकते हैं, बस यू जस्ट हैव टू फिगर आउट कि क्या क्या करना है क्या क्या नहीं करना है, ठीक है। तो इस तरह से फिर किया, फिर उसके बाद तो मैंने जैसे ऑलरेडी समझा रखा है सिंपल, इसको जो मेन डॉट गुई है इसको रन करना है, फिर ये आएगा यहाँ पर पे आपको जो भी इनपुट फोल्डर है पाइथन प्रोजेक्ट्स, और यहाँ पे स्लिप्स थोड़ा स्कूल को यूज़ किया, फिर आंसर की भी बना के रखा था यहाँ पे, आंसर की डॉट सी एस वी, ठीक है। फिर उसके बाद शायद वो डिटेक्ट नहीं कर पा रहा था, फिर से आंसर की बनाया था मैंने शायद, बट आई मीन इट वॉज वर्किंग, दैट्स हाउ आई 60-70% ऑफ काम कर दिया है। यहाँ पे कीज डॉट सी एस वी पॉजिटिव है, आउटपुट फोल्डर चाहिए, आउटपुट फोल्डर पाइथन प्रोजेक्ट्स नंदोत्सव स्लिप्स ऐसा करके, नो इमेजेस फाइल्स, अच्छा स्लिप्स के अंदर कोई इमेज नहीं है, 2024 स्लिप्स आ गया, किस में इमेज है, टेस्ट इमेजेस में चलते हैं ना फिर, अच्छा 2024 कहाँ है, टेस्ट वाला फोल्डर कहाँ बनाया मैंने, ऑल स्कूल्स पीडीएफ, ओ सॉरी इसके अंदर टेस्ट इमेजेस सेलेक्ट किया, आउटपुट फोल्डर भी उसी को कर देते हैं, यहाँ टेस्ट है, ऐसे मैंने कॉपी कर ली यहाँ से कि ठीक है, सेलेक्ट फोल्डर टेस्ट फोल्डर कर दिया, यहाँ पे इमेजेस फोल्डर कर दिया, ये आंसर की सेलेक्ट क्या है, नो इमेजेस फाइल्स फाउंड, इमेजेस है ना यार टेस्ट के अंदर,
अच्छा टेस्ट के अंदर स्लिप्स के अंदर है, ओ ठीक है, स्लिप्स के अंदर ही फिर वो डाल देते हैं ना, आउटपुट फाइल भी डाल देते हैं उधर ही। सेलेक्ट फोल्डर ब्राउज के अंदर सेलेक्ट स्लिप्स, इसी के अंदर दोनों कीज फाइल भी हो गया, तो कंटिन्यू। 16 इमेजेस हैं बस, ये तो ऐसे फटाक से कर देगा यार, खत्म ही कर दिया, खत्म। अरे आया नहीं, इमेजेस स्लिप्स के अंदर टेस्ट इमेजेस स्लिप्स, अरे रिफ्रेश इसके अंदर भी क्या नहीं है, रिफ्रेश ये कहाँ गया, अच्छा ये सोर्स में रह गया यार आउटपुट। ठीक है आउटपुट सोर्स में रह गया, तो मतलब पाइचम प्रोजेक्ट्स ओपन एम सी आर एस आर इसके अंदर, हाँ ये रहा, ये देखो 28.7 अभी बना था ना, 243 एग्जैक्टली, ये रहा स्कोर्स, बस तगड़ा, मतलब फुल स्कोरिंग वोरिंग सब करके दे दिया यहाँ पे, देखो पूरा स्कैन करके यहाँ पे टोटल स्कोर परसेंटेज पॉइंट्स कितने राइट हैं, बस क्या है, बस कुछ नहीं, ऐसे सेलेक्ट करो एंड सॉर्ट लार्जेस्ट टू स्मॉलेस्ट, यस देखो मिल गए मेरे को टॉपर, टॉपर 3-4 जितने चाहिए, 5-10 जितने भी चाहिए, टॉपर मिल गए, काम खत्म, दैट्स इट। यहाँ लेफ्ट साइड में नाम फ़ोन नंबर सब है, बस निकाल लिया, खत्म। बस दिखा नहीं सकता, पर्सनल इन्फॉर्मेशन है ना वहाँ पे, सो इसलिए नहीं दिखा सकता, इसलिए जल्दी जल्दी ऐड कर लेता हूँ। ठीक है दैट्स इट डन गाइस, OMR बस ऐसे ही सॉल्व किया मैंने, ये मैं डिलीट कर देता हूँ एनीवे, बिकॉज ये सब कर चुके हैं ऑलरेडी। ठीक है सो ऑल स्कूल्स PDF टेस्ट, ठीक है सब कुछ दिखा दिया गाइस मैंने, कोई भी डाउट हो प्लीज़ कमेंट में जरूर लिख देना। ठीक है अगर आप लोग जो लाइव स्ट्रीमिंग ना देख रहे हो, जो वीडियो रिकॉर्डेड दिख रहा है उस पर भी कोई डाउट्स हो तो प्लीज़ कमेंट्स में ज़रूर लिखना, देखेंगे कोशिश करेंगे, अगर कुछ हुआ तो उसको बताएंगे। ठीक है अभी के लिए टेस्ट फोल्डर मैं डिलीट कर देता हूँ, ठीक है मेरा काम हो चुका है, डन, जाता क्यों नहीं, रिफ्रेश करना पड़ता। ठीक है गाइज यहाँ ऊपर आप देख QR कोड देख रहे होंगे, अगर आप कुछ डोनेट करना चाहते हो, क्योंकि मैं सब कुछ फ्री में कर रहा हूँ, अगर आप कुछ डोनेट करना चाहते हो प्लीज़ छोटा सा छोटा अमाउंट, बड़े से बड़ा अमाउंट, जितना भी आप चाहें आप प्लीज़ वो QR कोड स्कैन करके, मेरा UPI ID है कृष्णा कायकिंग आएगा, कृष्णा कायकिंग फिन करके आएगा, ठीक है UPI ID भी है QR कोड भी है, आप स्कैन करके मेरे को डोनेट कर सकते हो, ठीक है आपका पैसा कहीं वेस्ट नहीं होगा। ठीक है क्योंकि अभी तक मेरा चैनल मोनेटाइज हुआ ही नहीं है, तो थैंक यू गाइस। एंड अभी थोड़ा एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक लेके फिर मैं आपको बॉस के बेस्कॉम वाला जो प्रोजेक्ट है ना वो पूरा समझाऊंगा, कैसे हमने जावास्क्रिप्ट में कोड लिखा एंड ईमेल स्क्रैप किया, स्क्रैप करके उस डेटा को गूगल शीट्स में डाला, फिर वहां से लुकर स्टोरी यूज करके डैशबोर्ड्स बनाए हैं। ठीक है पूरा एंड टू एंड प्रोजेक्ट दिखाऊंगा, पूरे गूगल के ही टूल्स यूज किए हैं, जीमेल, गूगल स्प्रेडशीट, गूगल ऐप स्क्रिप्टर, गूगल लुकर स्टूडियो, सब कुछ गूगल के सर्विस, फ्री सब कुछ फ्री सर्विस यूज़ करके हमने वो प्रोजेक्ट बनाया है। मैं प्लीज़ ध्यान से देखना, बस 5 मिनट में जाऊँगा, 5 मिनट का ब्रेक लेके आता हूँ मैं, ठीक है 5 मिनट में जाके आता हूँ, वो पूरा प्रोजेक्ट मैं समझाऊँगा, ऑलरेडी मैंने बिल्ड कर दिया है उसको समझा दूंगा मैंने कैसे कैसे क्या क्या किया है। एंड ऑब्वियसली जावास्क्रिप्ट मुझे आती नहीं, मैंने ChatGPT यूज़ करके किया है, वो प्रोजेक्ट बनाना था, क्यों बनाया ये वो डिटेल्स मैं बताऊँगा, ठीक है वो डिटेल्स बताऊँगा, और जो BI है वो भी बनाना है, वो चीज़ भी कैसे क्या किया है वो सब मैं सिखाता हूँ। ठीक है चलिए मिलते हैं 5 मिनट के बाद।